मोटू ये तूने क्या कर दिया? हेल्प! मेरा 20 साल का तजुर्बा में ऐसा कभी नहीं हुआ। बचाओ! अयो माँ, कोई हमें भी तो बचाओ। अरे अयो माँ, हमसे। लोग देख रहे हैं बेस्ट न्यूज एसटीएम। अभी हम सीतामढ़ी जिला के पुपरी रेलवे गुमती 35 नंबर फाटक के पास है और यहाँ एक हमारे साथ भाई साहब एक है, विक्की कुमार दास इनका नाम है। अभी 35 नंबर रेलवे गुमती के पास है। ये आँख से इनको कुछ नहीं दिख रहा है, आँख से देखिए अंधा है और ये बहुत अच्छा मिमिक्री करते हैं। मोटू पतलू, छोटा भीम, बहुत सा कलाकार का डीजे का आवाज़ निकालते हैं। आपसे अभी हमारे चैनल के माध्यम से बने हुए हैं, आप लोग से हम रूबरू कराएंगे और इनसे पूछेंगे कि ये कला कैसे सीखे, क्या है, सारी बात पाते इनसे बात करेंगे। अभी हमारे साथ जुड़ चुके हैं विक्की कुमार दास जी। विक्की कुमार दास जी, आपको बेस्ट न्यूज एसटीएम चैनल में पहले आपको स्वागत है जी। बहुत बहुत धन्यवाद आपका, और आप यहाँ आए हमारे घर पे, इसके लिए भी बहुत बहुत दिल से धन्यवाद देना चाहूँगा। तो हमारे चैनल के माध्यम से दर्शकों को क्या कहना चाहिए, उससे बताइए पहले। जी, पहले तो मैं अपना इंट्रोड्यूस देना चाहूँगा कि नमस्ते नमस्कार, मैं हूँ विक्की कुमार दास जी जी। और मैं 35 नंबर रेलवे गुमती स्टेशन चौक पुपरी का रहने वाला हूँ। जी जी। बस देखिए हमारे साथ विक्की कुमार दास जी अपना इंट्रोडक्शन दिए कि मैं रेलवे नंबर गुमती 35 पुपरी का रहने वाला हूँ, मेरा विक्की कुमार दास नाम है। और क्या पिताजी का क्या नाम है? मेरे पिताजी का नाम श्री ऋषि दास है। तो पिताजी आपके क्या करते हैं? मेरे पिताजी छोटे मोटे काम करते हैं, देहात उहात करते हैं। अच्छा, तो आप कितना पढ़े लिखे हैं? मैं इंटर तक यूँ समझ। इंटर किए हुए हैं। और किस समय इंटर किए, कौन सा साल? कौन सा साल? 2019-20 19-20 20-21 तक मैं इंटर किया था। 20-21 इंटर किए हैं। और ये आँख का जो आपका प्रॉब्लम हो गया, जो आँख से आपको कुछ नहीं दिख रहा है, कब से है? जब मैं इंटर का एग्ज़ाम देकर आया जी। तो कुछ महीने बाद से ये बीमारी शुरू हो गया, अचानक से। अचानक हो गया जी। पहले मैट्रिक में थे तो ठीक था? जी जी, ठीक था। मैट्रिक से लेकर इंटर तक में ठीक था, जब मैं एग्ज़ाम देकर आया तो ऐसा हो गया मेरे साथ। अच्छा, मैट्रिक इंटर तक आपका आँख ठीक था, मैट्रिक इंटर के बाद आपका ये हाल हो गया आँख का? क्या आँख से मतलब कुछ नहीं दिख रहा? जी जी, नहीं दिख रहा। तो सूरदास फाउंडेशन की तरफ से बिहार में चाहे बहुत जगह कुछ न कुछ उसका संस्थान, उसमें आप गए कि नहीं कभी? कभी नहीं गया है, उसमें आपको मौका नहीं मिला कभी? अभी कभी गया ही नहीं, तो मौका क्या मिलेगा मुझे? गए ही नहीं? नहीं। तो अपने आँख का इलाज कहाँ का करवाया है, इसके लिए बताइए हमारे दर्शकों को। अभी तक मैं लगभग हर जगह गया था, जैसे कि मुजफ्फरपुर, समस्तीपुर, सीतामढ़ी, दरभंगा, और इसके बाद यहाँ तक कि मैं चेन्नई से भी वापस लौट के आ गया हूँ। वहाँ पे भी कोई डॉक्टर रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं दिया कि मेरा कुछ होगा भी या नहीं, इसका कोई गुंजाइश नहीं था। डॉक्टर ने बोला था कि अब मेरा ऑपरेशन होगा तो होगा, पर इस मेरे आंखों में रोशनी आएगा भी या नहीं, इसका कोई गारंटी नहीं दे रहा था। चेन्नई में? जी, चेन्नई में। देखिए चेन्नई में विक्की कुमार दास जी गए और डॉक्टर साहब बोले कि आँख का रोशनी का ऑपरेशन होगा, आँख का रोशनी आएगा, लेकिन उसका कोई गारंटी नहीं है। कहीं इनको रिस्पॉन्स नहीं लिया गया, इनको कहीं से सपोर्ट नहीं मिला। इसके लिए ये बहुत ही अच्छे लोग लड़के हैं और इनके पास जादू है। आपको सारा जादू अभी हम बात कराएंगे। देखिए कितना मिमिक्री करते हैं, कि कौन कौन सा हीरो का मिमिक्री करते हैं, क्या मिमिक्री करते हैं, सारा चीज़ आपको हम बताएंगे। अब ये छोटू मोटू पतलू का भी करते हैं क्या? जी जी, कर लेता हूँ। बच्चा का फेमस जो कार्टून होता है, छोटा भीम, मोटू पतलू, अभी तो हमारे साथ बने हुए हैं। आप लोग मोटू पतलू, छोटा भीम और क्या क्या इनके पास कला है, सारा कला अभी आप लोग को दिखाएंगे वीडियो के माध्यम से। आप लोग बने रहिएगा। अभी हम कहेंगे एक छोटा सा जो मोटू पतलू का डायलॉग सुनाइए। मोटू पतलू का डायलॉग सुनाने जा रहा हूँ जी। अरे पतलू, खाली पेट मेरे दिमाग की बत्ती नहीं चलती। बचाओ! है ऊपर वाले, नीचे वाले, कोई तो बचाओ! हेल्प! अरे मोटू ये तूने क्या कर दिया? रोको इसे! बचाओ! मोटू! अब इससे जुड़े और भी बहुत सारे कैरेक्टर्स हैं। जी सुनाइए। जैसे डॉक्टर झटका, घसीटाराम, चिंगम, जॉन द डॉन, इन सब का मैं सुनाऊंगा। जी, बहुत सारे सुनाऊंगा। जी सुनाइए। अभी देखिए। ओए मार छुतिया पापड़ वाले नू, ओए कसम मेरे मरीजों की नहीं छोड़ूंगा, ओए ओए मार छुतिया ओए। अब घसीटाराम का। उड़ी बाबा मामुनी, मैं क्या भूलो जो ये सजा हमको मिली जी। द नेम इज चिंगम। चिंगम के चंगुल से बचना इम्पॉसिबल, बोले तो इम्पॉसिबल। अय्यम्मा रुक जाओ, तुझे मेरी कानून की कसम, हिंदुस्तान की कसम, भारत माता की कसम। अय्यम्मा अय्यम्मा। देखिए हमारे साथ बने हुए हैं और कितना सुनाए हैं। अभी हम चाहेंगे डीजे का आवाज भी निकालते हैं।
जी निकाल लेता हूँ, डीजे का भी आवाज, बीट बॉक्सिंग बजा लेता हूँ, रॉक म्यूजिक, फॉग म्यूजिक, जी हिप हॉप, बताइए, रैपिंग, ये सब सुनाइए मैं हमारे कर दर्शकों लेता को, आपके जो कला है वो कला आप बताइए हमारे हूँ। दर्शकों को। दिखाता हूँ, पहले डीजे से ही शुरुआत करना जी जी। चाहूँगा। अब रॉक म्यूजिक का भी आवाज निकालने जा रहा जी हूँ। सुनाइए, रॉक म्यूजिक का आवाज सुना रहे हैं, विक्की कुमार दास जी हमारे साथ बने हुए हैं। अभी देखिए रॉक म्यूजिक का भी आवाज सुना रहे हैं। अब फॉग म्यूजिक का आवाज सुनाने जा रहा हूँ। जी सुनाइए, फॉग म्यूजिक का आवाज सुनाइए। अब हिप हॉप का आवाज सुनाने जा रहा हूँ, हिप हॉप म्यूजिक का। जी सुनाइए। थैंक यू। देखिए हमारे साथ विक्की जी बने हुए हैं और छोटे से परिवार कि छोटा सा परिवार और छोटा सा झुग्गी झुपड़ी में रहने वाले विक्की कुमार दास जी अभी हमारे साथ बने हुए हैं। आप लोगों को सारा चीज़ सुनाए हैं। और ये कला जो आपने सीखा है कहीं से सीखा कि डायरेक्ट अपने बाई गॉड ऊपर से? मुझे पता नहीं था कि एक अपने आप, ये मुझे अपने आप आ गया, लेकिन थोड़ा थोड़ा बहुत टीवी भी, थोड़ा थोड़ा मैं टीवी भी देखता था, तो उससे थोड़ा थोड़ा सीखने को मिल गया था। और टीवी से देख के आपने ये सीखा कहीं से मतलब क्लास व्लास का किए कि टीवी देख कर ही ये सब करना सीख गया? एक्चुअली बहुत कम देखता था मैं उस समय टीवी, ज़्यादा नहीं देखता था, लेकिन जी। जो भी देखता था अच्छा देखता था, उसी से मैं सीख गया। अच्छा उसे सीखे। तो और कोई है आपके पास कला है जो हमारे दर्शकों को आप दिखाना चाह रहे हैं? एक चीज मैं भूल गया था, उसी कैरेक्टर मोटू पतलू के कैरेक्टर के जॉन द डॉन का आवाज जो मैं पेश नहीं कर पाया था, जो अब मैं पेश करना चाहूंगा। जी ठीक कीजिए, हमारे दर्शकों को सुनाइए अपना। जॉन बनेगा डॉन, जॉन बनेगा डॉन, जॉन को रोकेगा कौन? मैंने चोरी भी नहीं की और डाका भी नहीं डाला, मोटू ने हमें पीट पीट के भरता बना डाला। वाह बॉस वाह, क्या कविता कही है। अरे बेवकूफों के सरदार, दिमाग से बीमार, मैं कोई कवि नहीं जो कविता सुनाओ बार बार। मैं कोई कविता नहीं कह रहा, मैं अपना कब्ज सुना रहा हूँ। थैंक यू। बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे साथ विक्की जी बने हुए हैं और इन लोगों को सपोर्ट का जरूरत है। विक्की भाई को बहुत अच्छा कला इनके पास है। हम चाहेंगे हमारे दर्शकों को इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देखें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो हमारे दर्शकों को आप क्या कहना चाहिएगा जाते जाते? मैं यही कहना चाहूँगा कि आप लोगों का प्यार, और आप लोगों का दुलार हमेशा हमारे साथ बना रहे। आप लोग इसी तरह मुझे साथ देते रहिए, स्नेह देते रहिए, प्यार देते रहिए।
बस यही कहना चाहूँगा। देखिए हमारे साथ बने हुए हैं विक्की जी, बोले कि हमारे साथ प्यार दुआ देते रहिए। अभी तक आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए। हम लोग का बेस्ट न्यूज एसटीएम चैनल है। अभी हम सीतामढ़ी जिला के पुपरी रेलवे गुमती 35 नंबर के पास है। हमारे साथ सूरदास विक्की कुमार दास जी है, इनके पास बहुत सा कला है और सारे कला आप लोग को दिखाए वीडियो के माध्यम से आप लोग बने रहिएगा। बेस्ट न्यूज एसटीएम के साथ बने रहिए, तब तक के लिए धन्यवाद।